हम इधर जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे है, इन पे रुके हुए हैं। ये स्नोफॉल होने के कारण ये रास्ता बंद है 4-5 दिनों के लिए और बड़ी मुश्किल हो रही है रहने के लिए। और रास्ता अब खुलेगा तो तब निकल पाएंगे। आज भी ट्राली साफ कर देनी है और गलत गल है। हम काजीकुंड बाईपास पे खड़े हैं। मैं टैंक ड्राइवर हूँ और हम 2 दिन से यहाँ खड़े हैं। बहुत ज़्यादा बर्फबारी हो रही है और काम कुम चल रहा है। लोग लगे, मशीनें लगी हुई हैं। रोड का काम चल रहा है। देखो कब तक खुलता अभी मालूम नहीं है। पानी लेना किसी ने? पानी पानी ले लो। राजस्थानी भाई है, इसके ठंड में बहुत बुरा हाल हो गया।